Very good morning to all the students. Once again, we are coming to introduce a new topic of class 12th, accountancy. As you know very well, the RT examination will be going on, and regularly every subject papers has been taken by the subject teacher as well as the different teachers. And the whole syllabus will be divided into the 5 parts. And I hope कि आप सब लोग अच्छा कर रहे होंगे, better कर रहे होंगे in the revision test. So after completing the second chapter, and which is the first chapter of the unit 2, that is an accounting of partnership firm fundamental. Now we are moving to the some of the important practical questions, multiple choice questions related to the change in profit sharing ratio among existing partner. और इसमें आपको मैंने लास्ट सेशन में ये बात किया था, डिस्कशन किया था कि कौन कौन से टॉपिक्स इस चैप्टर्स में हैं. सो अगर हम लोग डिटेल में डिस्क्राइब करें, डिटेल में अगर डिस्कशन करें, सो वी कैन से दैट कि ये जो चैप्टर है इसमें कई तरह के टॉपिक्स हैं, जैसे कैलकुलेशन ऑफ सेक्रीफाइसिंग रेशियो एंड गेनिंग रेशियो एट द टाइम ऑफ द चेंज इन प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो एंड एग्जिस्टिंग पार्टनर, वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल, अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ रिजर्व्स, accumulated profit and losses, as well as the accounting treatment of revaluation of assets and liability at the time of the change in PSR. So you know very well, जब भी reconstitution होते हैं तो situations में हम कई तरह के books of account maintain करते हैं, which are very important for us. So without creating any delay, let's we discuss the practical portion related to the valuation of goodwill. तो आज का जो हमारा practical portion में solve करना है, वो solve करना है valuation of goodwill and accounting treatment of goodwill. So you know very well, अगर हम लोग methods की बात करें, so there are basically 4 methods. How many methods are there? 4 method, you know very well. First will be a average profit method, average profit method of goodwill. और दूसरा method है आपका super profit method, you know very well. And third will be a capitalization method. Third will be a capitalization method. So what is a capitalization method of goodwill? There are basically 2 way by which we calculate the amount of the goodwill by capitalization method is a capitalization of super profit. Okay, and second will be your capitalization of average profit. ठीक है, हम basically 2 method adopt करते हैं जब हम goodwill calculate करते हैं by capitalization method. The first will be a capitalization of average profit and second is a capitalization of super profit. ये different methods हमारे course curriculum में हैं. और अगर formula की बात करें तो average profit method में goodwill equals to average profit into number of year purchase है, and super profit method में super profit into number of year purchase है. So what is number of year purchase? It is already given in the question in the times. And what is the average profit? The total profit divided by number of year. And what is the super profit? That is a normal actual profit is normal profit. The normal profit will be known as the capital employed into rate of return upon 100. And what is the meaning of actual profit? That is an average profit. और एवरेज प्रॉफिट मेथड में भी 2 मेथड्स आपको पता होगा, एक है सिंपल एवरेज प्रॉफिट मेथड और दूसरा है वेटेड एवरेज प्रॉफिट. ठीक है, सिमिलरली इफ यू आर टॉकिंग अबाउट दी कैपिटलाइजेशन मेथड, सो यू नो वेरी वेल कैपिटलाइजेशन मेथड में हम 2 मेथड अडॉप्ट कर सकते हैं, चाहे कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट हो, चाहे कैपिटलाइजेशन ऑफ सुपर प्रॉफिट हो. कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट में गुडविल इक्वल्स टू क्या होता है, गुडविल इक्वल्स टू द goodwill equals to the very normal portion, the very normal method is that कि इसमें हम लोग क्या करते हैं, basically capitalization of average profit में हम पहले find out करते हैं capitalized value of average profit, उसको minus करते हैं capital employed से. And what is the capitalized value of average profit? That is an average profit into 100 upon rate of return. And what is the formula of the goodwill by capitalization of super profit? That is in goodwill equals to सुपर प्रॉफिट इंटू 100 अपॉन रेट ऑफ रिटर्न. सो सुपर प्रॉफिट में आपको कैपिटलाइज वैल्यू निकालने की जरूरत नहीं होती है और दोनों से आंसर सेम आते हैं, आप चेक करके देखिए.
तो इतना कुछ पढ़ने के बाद चलिए डिस्कस करते हैं कुछ क्वेश्चंस, और आपको मैंने बताया सिंपल एंड वेटेज। सबसे सिंपल क्वेश्चन में पहला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, दैट इज इन क्वेश्चन नंबर 24 व्हिच आर रिलेटेड टू द वैल्यूएशन ऑफ गुडविल। द क्वेश्चन नंबर 24 सेज दैट द प्रॉफिट अर्न बाय द बिजनेस ओवर लास्ट 5 ईयर, लास्ट 5 ईयर में हमने प्रॉफिट कैसे डिस्कस किया, 12,000, 13,000, 12,000, 13,000, 14,000, 18,000, 14,000, 18,000 and 2,000 is a loss। ये हमारा लास्ट 5 ईयर का प्रॉफिट है, फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर, थर्ड ईयर, फोर्थ ईयर एंड 5 ईयर। इसमें आगे कह रहा है बेस्ड ऑन 2 ईयर्स परचेज ऑफ लास्ट 5 ईयर प्रॉफिट। आपको गुडविल 5 फाइंड आउट करना है, जो एवरेज प्रॉफिट है 5 ईयर का, 5 साल का एवरेज प्रॉफिट है, उसको मल्टीप्लाई करेंगे नंबर ऑफ ईयर परचेज से, एंड वॉट इज द नंबर ऑफ ईयर परचेज इज 2 ईयर्स, इज 2। सो गुडविल इज वेरी इजी, सबसे पहले हम एवरेज प्रॉफिट निकालेंगे, एवरेज प्रॉफिट इक्वल्स टू सबको ऐड कर दो, 12,000, 13,000, 14,000, 18,000 एंड दिस इज एन नॉट अ प्रॉफिट, इट इज एन लॉस, सो लॉस को हम क्या करेंगे माइनस, एंड द होल डिवाइडेड बाय 5। सो जब आप इसको ऐड करेंगे सो यू कैन सी दैट इट विल बी अ 10 में से 12 में से 10 गया तो कितना बचा, 12 में से 2000 इज 10, 10 एंड 13 23, 23 एंड 14, 23 एंड 14 एंड 18, तीन चीजें ऐड करनी है, ऑप्शन इज 22,000 एंड द ऑप्शन नंबर बी इज करेक्ट अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन नंबर 24। और ये सारे हॉट्स क्वेश्चन हैं, ठीक है। द नेक्स्ट क्वेश्चन इज वेरी इजी, 26। अब देखो इस तरह के क्वेश्चंस के एग्जामिनेशन में पूछे जा सकते हैं, एज यू कैन सी दैट टेंजिबल एसेट्स ऑफ द फर्म इज 14 लाख, एसेट्स इज टेंजिबल एसेट्स इज 14 लाख एंड आउटसाइड लाइबिलिटी, विच टाइप ऑफ लाइबिलिटी, आउटसाइड लाइबिलिटी इज 4 लाख एंड प्रॉफिट ऑफ द फॉर्म विल बी अ, प्रॉफिट ऑफ द फॉर्म इज अ 1,50,000। जो इन्फॉर्मेशन है ऐसे एग्जाम में आपको नहीं करना, उसमें तो आपको डायरेक्ट सॉल्व करना पड़ेगा। प्रॉफिट ऑफ द फॉर्म इज 1,50,000 एंड नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न विल बी अ 10%। इतनी सारी इन्फॉर्मेशन है और आपसे क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, द अमाउंट ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड, आपको कैपिटल एम्प्लॉयड की वैल्यू बतानी है। सो आपको तो पता है कैपिटल एम्प्लॉयड निकालने के लिए हमें किसी भी तरह से प्रॉफिट या नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न की जरूरत ही नहीं पड़ती। कैपिटल एम्प्लॉयड का फॉर्मूला क्या था, टोटल एसेट्स माइनस आउटसाइड लाइबिलिटी, एंड वॉट इज द अमाउंट ऑफ टोटल एसेट्स, द अमाउंट ऑफ द टोटल एसेट्स विल बी 14 लाख एंड आउटसाइड लाइबिलिटी इज अ 4 लाख, सो कैपिटल एम्प्लॉयड इज अ 10 लाख। और कैपिटल एम्प्लॉयड का आपको याद होगा दो फॉर्मूला होता है, एक एसेट्स अप्रोच होता है और एक लाइबिलिटी अप्रोच होता है। इन द एसेट्स अप्रोच हम लोग क्या करते हैं, टोटल एसेट्स माइनस एक्सटर्नल लाइबिलिटी, ठीक है। सो जो मेरा टोटल एसेट्स, जैसे आपको दिख रहा है टोटल एसेट्स माइनस आउटसाइड लाइबिलिटी, आउटसाइड लाइबिलिटी इज ओनली करेंट लाइबिलिटी, और अगर लाइबिलिटी अप्रोच देखें तो वहां पर आप देखेंगे तो आप लोग क्या करते हैं, दो चीजें इंक्लूड करते हैं, एक शेयर कैपिटल रिजर्व एंड सरप्लस जिसे हम लोग शेयर होल्डर फंड कहते हैं, एंड नंबर टू वी इंक्लूड द सेकेंड थिंग दैट इज एन नॉन करेंट लाइबिलिटी, जिसे हम आउट नॉन करेंट लाइबिलिटी मीन्स लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी को इंक्लूड करते हैं। सो हम लोगों ने स्टार्ट कर दिया है द मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन विच आर रिलेटेड टू द अकाउंटिंग, विच आर रिलेटेड टू द वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, और हम लोगों ने अभी तक दो क्वेश्चन सॉल्व किए, क्वेश्चन नंबर 24 एंड 26। सो प्लीज नोट डाउन एंड देयर आफ्टर वी विल मूव टू द नेक्स्ट क्वेश्चन विच आर रिलेटेड टू द वैल्यूएशन ऑफ गुडविल।
और उसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे द प्रैक्टिकल क्वेश्चन रिलेटेड टू द अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ गुडविल व्हेन देयर इज अ चेंज इन प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो. द नेक्स्ट क्वेश्चन विच आर रिलेटेड टू द वैल्यूएशन ऑफ गुडविल इज क्वेश्चन नंबर 30. एंड इस तरह के क्वेश्चन भी एग्जामिनेशन में आपसे पूछे जा सकते हैं, तो प्लीज बी रेडी फॉर दिस टाइप ऑफ द क्वेश्चन ऑल्सो. द क्वेश्चन नंबर 30 सेज दैट द एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड ऑफ अ फर्म इज 4 लाख. क्वेश्चन नंबर 30 सेज दैट एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड, जो एवरेज कैपिटल एम्प्लॉयड है वो कितना है आपका 4 लाख. एंड नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न, दैट इज एन नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न, आपको नॉर्मली इतना रेट ऑफ रिटर्न मिलेगा आपके कैपिटल पे. द नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न इज 15% एंड एवरेज प्रॉफिट ऑफ द फर्म, यानी फर्म का जो एवरेज प्रॉफिट है वो है आपका 80,000 per annum. एंड द वेरी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन इज रेम्युनरेशन टू पार्टनर्स. If the remuneration of the partner is estimated to be 10,000 per annum, yani remuneration dena hai aapko partners ko, remuneration dena hai 10,000 per annum. Ye to information hoge. Pooch kya raha hai question? Question is asking hai the 2 years purchase of super profit. Aapko kya batana hai? Goodwill on the basis of सुपर प्रॉफिट इनटू नंबर ऑफ ईयर परचेज, एंड नंबर ऑफ ईयर परचेज विल बी गिवन इन द 2, यानी 2 ईयर नंबर ऑफ ईयर परचेज के बेसिस पे और सुपर प्रॉफिट के बेसिस पे यू हैव टू कैलकुलेट द अमाउंट ऑफ द गुडविल. इट इज अ वेरी सिंपल क्वेश्चन. सो पहले हम सिंपल क्या निकालेंगे, फर्स्ट वी सॉल्व द सुपर प्रॉफिट. सुपर प्रॉफिट इक्वल्स टू एक्चुअल प्रॉफिट माइनस नॉर्मल प्रॉफिट. Minus is a normal profit. So you know very well, actual profit is a 80,000. Actual is equivalent to the average profit. So actual profit कह लो, चाहे average profit कह लो, बात तो वही है. कैसे निकलेगा? आप कमा रहे हो 80,000, उसमें से remuneration देना है 10,000. So average या फिर actual profit is a 70,000. And now what is the meaning of normal profit? Normal profit equals to capital employed into rate of return upon 100. So what is the amount of capital employed? Is a 4 lakh. Rate of return is a 15%, is a 60,000. So the actual profit is 70,000, normal profit is 60,000. So हम लोग क्या निकाल सकते हैं, easily निकाल सकते हैं, super profit is 70,000 minus 60,000 equals to 10,000. आप automatic आपका answer आ जाएगा 10,000 multiplied by 2, क्योंकि आपको goodwill कैसे निकालना है. goodwill will be based on the 2 years number of year profit. 2 years आपके सामने है and super profit is 10,000, number of year which is 2, so the answer will be 20,000. जितना कोशिश हो सके उतना आपको अपना टाइम बचाना है, सेव करना है. सो द राइट आंसर इज 20,000 एंड द ऑप्शन नंबर बी. आइए हम लोग डिस्कस करते हैं द नेक्स्ट क्वेश्चन, दैट इज इन 31 इज समथिंग डिफरेंट. क्वेश्चन नंबर 31 थोड़ा सा डिफरेंट है. उसमें आपको क्या करना है, बेसिकली अ फर्म अर्न्स ₹1,10,000 एंड द नॉर्मल रेट ऑफ रिटर्न इज 10%. The assets of the firm is 1,10,000, liability is 1 lakh, value of goodwill by capitalization of average annual profit. ठीक है, goodwill ही निकालना है, but the formula is capitalization of average actual profit के basis पे आपको निकालना है. तो आपको पता ही है इस situation में goodwill का formula होता है goodwill equals to capitalized value of एवरेज प्रॉफिट माइनस कैपिटल एम्प्लॉयड. सो व्हाट इज द फॉर्मूला ऑफ गुडविल बाय दिस
formula by this method, that is in capitalization of average profit, that is in capitalized value of average profit minus capital required. तो सबसे पहले हम क्या लेंगे, capitalized value of average profit कैसे निकलेगा, जो average profit है उसको multiply कर दो 100 upon rate of returns. So average profit is given in this question. So according to my observation, the firm earned 110,000. So 110,000 is a average profit, yeah, actual profit into 100 upon rate of return will be a, rate of return is a 10, so it will be a 11 lakh. It will be 11 lakh. So capitalized value of average profit is 11 lakh. Dusra hame kya find out karna hai, capital employed. And what is the formula of capital employed? Total asset minus external liability. और इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग में आप देखिए, टोटल एसेट से आपकी 11 लाख एंड लायबिलिटी है 1 लाख. सो कैपिटल एम्प्लॉयड इज 10 लाख. सो व्हाट इज द अमाउंट ऑफ टोटल, 11 लाख माइनस 10 लाख इक्वल्स टू 1 लाख. सो गुडविल इज 1 लाख. प्लीज नोट डाउन, सो ऑप्शन नंबर डी इज करेक्ट. नोट डाउन कर लीजिए. सो दीज आर द डिफरेंट मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन विच आर रिलेटेड टू द वैल्यूएशन ऑफ गुडविल, जिसमें आपने एवरेज प्रॉफिट मेथड भी देखा, सुपर प्रॉफिट मेथड भी देखा, कैपिटलाइजेशन मेथड, कैपिटलाइजेशन ऑफ एवरेज प्रॉफिट, कैपिटल ऑफ सुपर प्रॉफिट. हर तरह के मेथड से एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आ सकते हैं. सो यू हैव टू फोकस ऑन ऑल ऑफ दीज थ्री मेथड्स. So now let's be moved to the next point, that is an accounting treatment of goodwill. Next topic is accounting treatment of goodwill, and you know very well कि जब भी हम लोग accounting treatment of goodwill की बात करते हैं, so accounting treatment of goodwill हर जगह apply होता है. When there is a change in profit sharing ratio, when there is a admission of a new partner, when there is a retirement or death of existing partner, when there is a when there is a amalgamation of two partnership firm, तो accounting treatment of goodwill हर जगह है. क्योंकि you know very well, जब भी reconstitution होता है, whenever there is a reconstitution of partnership firm, वहाँ हमेशा एक चीज बड़ी common देखने को मिलती है, वो होता है आपका सबसे important, that is in कि जो partner sacrifice करता है, the sacrificing partner must compensated by the gaining partner in their gaining and sacrificing ratio in the form of goodwill. यानी जो पार्टनर सेक्रीफाइस करता है वो कंपनसेट होना चाहिए जो पार्टनर गेन कर रहा है, वो भी किस रेशियो में गेन, उसके सेक्रीफाइसिंग रेशियो में, और उस पर भी अमाउंट मिलनी चाहिए, वो है गुडविल. सो दैट्स व्हाई द जनरेटर रिलेटेड टू द गुडविल, यू नो वेरी वेल, गेनिंग पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट डेबिट टू सेक्रीफाइसिंग पार्टनर. बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, उस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड भी कुछ क्वेश्चन सॉल्व करेंगे. लेट्स फॉर डिस्कस अबाउट इट. So the first question which are related to the accounting treatment of goodwill, that is in question number 34. Question number 34. And question number 34 says that ABC are partners in the ratio of 4:3:2. ABC तीन partner हैं, इनका ratio है 4:3:2. There are three partners. And decided to share profit equally. उन्होंने फ्यूचर में क्या डिसाइड किया कि उनका जो प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो है वो क्या हो जाएगा, इक्वली हो जाएगा, बराबर हो जाएगा. सो इट इज एन ओल्ड रेशियो, दिस इज अ न्यू रेशियो. व्हाट इज इंफॉर्मेशन, द इंफॉर्मेशन सेज दैट, क्वेश्चन 34 सेज दैट गुडविल इज वैल्यूड 10,800. सो आपको क्या करना है, गुडविल के एडजस्टमेंट की क्या एंट्री होगी वो बतानी. सबसे पहले आपको पता है, वी हैव टू फाइंड आउट द सैक्रिफाइसिंग रेशियो. Sacrificing ratio is a old ratio minus new ratio. So A, B and C. फटाफट करेंगे क्योंकि MCQ questions हैं. 4, 9, 3, 9, 2, 9 minus 1/3, 1/3, 1. LCM is 9, 4 minus 3, 9, 3 minus 3, 9, 6. It will be a 2 minus 3. So one, it will be 1 minus 3 nil, and
माइनस वन बाई एन. सो यू कैन सी दैट ए सेक्रीफाइस कर रहा है, बी विल बी गेन, क्योंकि हमने फॉर्मूला लगाया कौन सा, सेक्रीफाइसिंग का. तो पॉजिटिव में आंसर आया तो सेक्रीफाइसिंग, माइनस में आंसर आया तो गेन. सो आपको पता है रेशियो एंट्री क्या होगी, एंट्री होगी सीज कैपिटल अकाउंट डेबिट टू ए कैपिटल, मतलब सी की कैपिटल को डेबिट करेंगे बिकॉज उसने गेन किया और ए की कैपिटल को डेबिट क्रेडिट करेंगे उसने सेक्रीफाइस किया. बट यहाँ पे कहानी खत्म नहीं हो रही है, इसके साथ आपको ध्यान रखना है गुडविल का अमाउंट है 10,800, तो उसमें सिर्फ 1/9 का ही काउंट होगा. आपने पढ़ा होगा रिजल्ट 12. नोट डाउन द सॉल्यूशन ऑफ द क्वेश्चन 34. सिमिलरली एक क्वेश्चन और भी है जिसमें चार ऑप्शन दिए हुए हैं, ये है CBSE का 38 क्वेश्चन जो CBSE 2020 में आया हुआ है, क्वेश्चन नंबर 38, उस पर हम लोग डिस्कस करेंगे. सो क्वेश्चन नंबर 38 सेज दैट रेड ब्लू एंड व्हाइट वर पार्टनर्स इन द फर्म शेयरिंग प्रॉफिट इन द रेशियो ऑफ 1:2:2, यानी रेड ब्लू एंड व्हाइट पार्टनर्स हैं, तीन पार्टनर हैं, उनका पहले रेशियो क्या था, रेड ब्लू एंड व्हाइट, उनका रेशियो था पहले 1:2:2. अब उनका रेशियो चेंज हो गया, रेड ब्लू एंड व्हाइट का अब रेशियो क्या हो गया, नाउ द रेशियो विल बी 7:5:3, 7:5:3, दिस इज द न्यू रेशियो. एंड देयर बैलेंस शीट शोज ऑन द डेट ऑफ द बैलेंस इन द डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर. ओ माई गॉड, यहाँ पर गुडविल का क्वेश्चन नहीं है, ये डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का क्वेश्चन है. सो डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर कितना है, अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन द डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर विल बी अ 22,500, जो कहाँ दिखता है, एसेट्स में दिखता है, आपको याद होगा. दिस एक्सपेंडिचर शोड इन द एसेट साइड ऑफ द बैलेंस शीट. ओके, सो आपको ये बताना है कि इस अमाउंट को हम कैसे डिस्ट्रीब्यूट करेंगे. आपको पता है कि वेन देर इज अ चेंज इन प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो, सो वी हैव अ टू ऑप्शन, चाहे हम चेंजेस को रिकॉर्ड करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं. अगर कोई इन्फॉर्मेशन नहीं होती है तो हम रिकॉर्ड करते हैं, चेंजेस को हम लोग क्या करते हैं अपने बुक्स ऑफ अकाउंट में रिकॉर्ड करते हैं. तो इसलिए दैट्स वाई रेड हो, ब्लू हो और वाइट हो, तीनों की कैपिटल क्या होंगे, डेबिट होंगे, और डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, डेफर्ड रेवेन्यू एक्सपेंडिचर दैट्स इन 22,500, इट विल बी रिटन ऑफ बाई ऑल पार्टनर इन देयर ओन रेशियो, दैट इज 1/5, 2/5 एंड 2/5, इट विल बी अ 4,500, 9,000, 9,000. सो द एंट्री विल बी रेड अकाउंट डेबिट 4,500, ब्लू अकाउंट डेबिट 9,000, व्हाइट डेबिट इज 9,000. सो दिस इज अ सॉल्यूशन ऑफ द क्वेश्चन नंबर 38. प्लीज नोट डाउन. एंड दिस इज अ क्वेश्चन रिलेटेड टू द अकाउंटिंग ट्रीटमेंट ऑफ एक्युमुलेटेड प्रॉफिट एंड लॉसेस, एंड इट इज जस्ट काइंड ऑफ द आइटम्स विच शोन इन द एसेट साइड ऑफ द बैलेंस शीट. एक क्वेश्चन और गुडविल का हम लोग सॉल्व कर लेते हैं. दैट सॉल्व क्वेश्चन वेरी इजी. पी क्यू आर आर पार्टनर इन द रेशियो 5:3:2 एंड इट्स डिसाइडेड टू शेयर प्रॉफिट इन द रेशियो 2:3:5 एंड गुडविल इज द 1,20,000. तो बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है. इसमें भी हम लोग पहले क्या करेंगे, पार्टनर्स का नाम है पी क्यू आर, उनका पहले क्या था गुडविल, और सेक्रीफाइसिंग रेशियो तो वही सेम रहने वाला था. बस क्वेश्चन नंबर यहाँ चेंज हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा आपका 36. क्वेश्चन नंबर 36 सेज दैट कि ई क्यू आर आर थ्री पार्टनर्स, उनका ओल्ड रेशियो जो था वो था आपका 7:3:2 और जो न्यू रेशियो उनका हो गया आपका 5:3:2 सॉरी और जो न्यू रेशियो हो गया वो हो गया इनका 8:2:3:5. बहुत ही सिंपल सा है, यू कैन सी दैट डिनोमिनेटर सेम है, 5, 3, 8, 10 है, इसका भी डिनोमिनेटर 10 है, इसका भी डिनोमिनेटर 10 है. तो सिंपल सा अगर आप देखेंगे तो Q का सेम है, P एन R का चेंज हो रहा है. P क्या कर रहा है, 3/10 सेक्रीफाइस कर रहा है,
बल्कि आर जो है 3/10 गेन कर रहा है। तो बस सिंपल सा हो गया, यानी इसमें आपको ज़्यादा दिमाग लगाने की ज़रूरत ही नहीं पड़ी, सीधे सीधे आपको पता चल जाएगा कि पी को हमें क्या करना है, डेबिट करना है। और 1,20,000 रुपये गुडविल के अमाउंट पे 1,20,000 इज द अमाउंट ऑफ द गुडविल। सो 1,20,000 का 3/4 निकाल दीजिए, इसको क्रेडिट कर दीजिए, इसको डेबिट कर दीजिए 3/10 से, एंड अमाउंट विल बी 36,000। विद इन अ मिनट आपके क्वेश्चन सॉल्व होंगे अगर आप इस तरह से कॉन्सेंट्रेट होकर क्वेश्चन सॉल्व करें। नोट डाउन कर लीजिए।